ये देखो मेरे पास क्या है, ये रील्स में भी आती है और यूट्यूबर्स के भी पास है ये। तो ये मेरी मम्मा ने मुझे दिलाया, वो भी पिंक कलर का। इसमें थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन अगर लग रहा हो तो आप मुझे बता देना, और आप मुझे इसका रेट भी बता देना कितना है। लॉस्ट हो गया 18,000 रुपये वैल्यू है। ये लॉस क्या, सारों ने चुरा लिया। मुझे नहीं पता, मैं मेरी मम्मी मुझे बता भी नहीं बिहार वालों ने, रही। पटना पर वालों आप बता देना, मेरे फ्रेंड्स हो ना, तो आप मुझे बता देना, ठीक है। और ये ऐसे बजते देखो। ठीक है, की वजह से नहीं यार, कंप्लेंट और ये देखो इसमें इसका फेस भी दिख रहा है, ठीक है। सेम, लेकिन अभी उसी में लगा है। ये आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, मैं आपके लिए ला दूंगी ये। बस अब आप मुझे घर का एड्रेस बता दो, ठीक है। बाय।